फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। एक भाई ने हमसे कमेंट में ये पूछा है कि भाई मेरे ब्रेक शू के अंदर जैसे ही मैं ब्रेक मारता हूँ तो चूं चूं की आवाज़ आती है और ब्रेक लगते नहीं हैं। तो भाई मैं उस अपने प्यारे भाई सब्सक्राइबर को ये बताना चाहूँगा और भी अपने सभी भाइयों को बताना चाहूँगा जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो ई रिक्शा की वीडियो ज़्यादातर देखना पसंद करते हैं, कि प्रॉब्लम होती कहाँ है। जिस तरीके से इस ड्रम के अंदर चिकनापन आ गया है, तो सबसे पहले हमें रेगमाल मारना है, 12 नंबर का मोटा रेगमाल। इसके भी स्टड फेल हो चुके हैं, इसलिए मैंने निकाल के आपको अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ। जिसकी वजह से अगर आपके नट भी स्लिप हो जाते हैं तो आपको ये हब चेंज नहीं करना है। आप इसके अंदर स्टड डालेंगे और चारों तरफ वेल्डिंग करा देंगे। वेल्डिंग कराने के बाद में हमें क्या करना है कि ब्रेक शू पे हमें रेगमाल मारना है। रेगमाल मारने के बाद में हम अपने ब्रेक शू लगा देंगे, तो उसके बाद में हमारे ब्रेक शू अच्छे से काम करेंगे। और टाइम टाइम पर अपने ई रिक्शा की सर्विस कराते रहें, जिसकी वजह से आपके ब्रेक शू चिपकेंगे नहीं। चिपकने की वजह से पंजा मारोगे, पंजा डाउन ही रह जाएगा। तो उसे उठाने के लिए हम पीछे बैक की तरफ, और वीडियो में मैंने आपको दिखाया, स्प्रिंग का यूज़ करेंगे। स्प्रिंग से हमारी कैम पीछे की तरफ आ जाएगी और ब्रेक शू चिकने होने से बच जाएंगे। तो भाई वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू भाई।